हे गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब के चैनल में। और दोस्तों, अगर आपके पास Redmi Note 9 Pro का फ़ोन है और आपके फ़ोन में जो है आवाज़ बहुत कम आ रही है, यहाँ पे पहले ज़्यादा आता था, बट आप अगर अभी जो है वीडियो देख रहे हैं तो आपको लग रहा है कि आपके फ़ोन की आवाज़ जो है वो कम हो चुकी है, तो इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि कैसे दोस्तों आप सभी लोगों को इस प्रॉब्लम को सॉल्व करनी है। तो चलिए गाइस, वीडियो स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे गाइस, आपको जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन करना है। फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेने के बाद दोस्तों, यहाँ पे आपको जो है ऊपर की ओर स्लाइड करनी है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आता है एडिशनल सेटिंग करके, तो आपको गाइस यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो है इस तरीके से दिखाई देगा। तो यहाँ पे आपको जो है क्लियर स्पीकर करके एक ऑप्शन आता है, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको जो है क्लियर स्पीकर करके एक ऑप्शन आ रहा है, तो उसको गाइज आपको जो है इनेबल करना है। जैसे ही आप इनेबल करेंगे तो दोस्तों आपके फ़ोन में जो है थोड़ी देर तक साउंड बजेगा। साउंड जैसे ही बजेगा, 30 सेकंड तक बजेगा, तो आप उसको जो है बंद कर दीजिएगा। तो जैसे ही 30 सेकंड तक बजेगा, उसके बाद दोस्तों कभी कभी ऐसा होता है कि आपके फ़ोन में जो है स्पीकर में धूल वगैरह जम जाते हैं, तो वो जो है क्लियर हो जाता है और आपके फ़ोन का स्पीकर जो है वो पूरा क्लियर हो जाएगा। और अगर आपके फ़ोन में गलती से भी कोई भी पानी वगैरह गया हुआ था तो वो भी क्लियर हो जाएगा। तो इसी तरीके से गाइस आप सभी लोग जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। और अगर आपको जो है ऐसा करने से भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है तो आपको गाइस अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट कर लेनी है, या तो फिर स्विच ऑफ करके उसको जो है दोबारा से ऑन कर लीजिए, फिर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ओके गाइस, तो इसी तरीके से आप सभी लोग जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।